ବଟ୍ ମୋ ନାଁ ରହିବ ଜାସ୍ମିନ୍, ଆଉ ମାନେ ମୋତେ ଜାସ୍ମିନ୍ ଭଳିଆ ଟ୍ରିଟ୍ ମିଳିବ ଏଇଟା ତ ମୁଁ ବିଲକୁଲ ବି ଭାବିନଥିଲି। ଆକ୍ଚୁଆଲି ବହୁତ ହି ସ୍ପେଶାଲ, ଏଇସବୁ ଛୋଟ ଛୋଟ ଜିନିଷ ହିଁ ମୁଁ ବହୁତ ହାପି ହେଇଗଲି, ବହୁତ ହାପି ହେଇଗଲି କି ସେ ଟଚ୍ ଛୁଟ୍ କେବେ ଏମିତି ସବୁବେଳେ ଏମିତି ଭଲରେ ହିଁ ଥବ। ମ୍ୟାମ୍, ଯେତେବେଳେ ଗୋଟେ ଝିଅ କଥା ଘର ଲୋକ ଭାବନ୍ତି କି ସେ ବହୁତ ଦୂରକୁ ପଳେଇବ, ଯଦି ରୁରାଲ କଥା ଭାବିବେ ସେ ଭୁବନେଶ୍ୱର ଛାଡ଼ିବାକୁ ବି ଟିକେ ମାନେ ଡରନ୍ତି। ଆପଣ ଏତେ ଦୂରକୁ ଯିବେ ଘର ଲୋକ ଏଠି ଟେନସନ୍ ନେଲେନି? ନାଇଁ, ଆକ୍ଚୁଆଲି ମୁଁ ଆଗରୁ ହିଁ ଘରୁ ରଫା ଦଫା ହେଇସାରିଛି, ତାଙ୍କ ସେଇଟା ଟିକେ ଟେନସନ୍ଟା ଟିକେ ପଳେଇ ଯାଇଛି କି ନା, ଟିକେ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ଅଲରେଡ଼ି କରିସାରିଛି ବହୁତ ଆଗରୁ, ଆସିକି ହେଇଗଲାଣି 12-13 ବର୍ଷ ହେଲାଣି। ତ ମୁଁ ଘରେ ବହୁତ କମ୍ ରହୁଥିଲି, ଏବେ ବି ଯେଉଁ ଲକଡାଉନ୍ ପରେ ଟିକେ ବେଶୀ ଘରେ ରହିଥିଲି, ବାକି ଟାଇମ୍ ତ ମୁଁ ସବୁବେଳେ ବାହାରେ ହିଁ ଥାଏ ଆଉ କାମ କରୁଥାଏ। ବଟ୍ ଗୋଟେ ଆଟାଚମେଣ୍ଟ ହେଇଯାଇଛି ଏବେ ବହୁତ ବେଶୀ, ତ ଏବେ ଟିକେ ଦୂରକୁ ଆସିଲା ବେଳକୁ ତାଙ୍କୁ ଟିକେ ଫିଲ୍ ହଉଥିଲା କି ଯେ ତୁ ପଳଉଛୁ ପଳଉଛୁ, ବୋଲି ହଁ ମୁଁ ଯାଉଛି। ମୁଁ କହିଲି କାହିଁକି କରିଥିଲୁ ଝିଅ ଜନ୍ମ? ତ ନାଇଁ, ଫିର୍ ବି ମୋ ଫ୍ୟାମିଲି ବହୁତ ହ୍ୟାପି ଅଛନ୍ତି, ବଟ୍ ଗଲେ ନଗଲେ ବି ମୁଁ ତାଙ୍କ ପାଖକୁ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁସଲି ଯିବି ହିଁ ଯିବି, ସେଇଟା ସେ ଜାଣିଛନ୍ତି। କାହିଁକି ମୁଁ ତ ମୋ ମମି ବିନା ତ ମୁଁ ରହିପାରିବିନି ବେଶୀ ସମୟ, ଫିର୍ ବି ମୋର କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ଯିବା ଆସିବା ରହିବ ବସ୍ ସେଠି। ମ୍ୟାମ୍, ବାହାଘର ତ ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ହେଲା, ତାପରେ ଆପଣ ପଳେଇଲେ ବାଙ୍ଗାଲୋର? ନାଇଁ, ବାହାଘର ହେଇସାରିଲା ପରେ କିଛି ଦିନ ପରେ ମୁଁ ବାଙ୍ଗାଲୋର ଗଲି, ଆମକୁ କହିଲେ राइट राइट। सो एक्चुअली इन्होंने बताया था जब पेरेंट्स पूरा कंफर्म कर दिया, सो हमारा डिस्कशन शुरू हुआ कब करेंगे शादी। सो एक्चुअली उन्हें बताया था 1 ईयर टाइम चाहिए मुझे। हाँ, बहुत तो जान लो इनको, मैंने 6 मास 2 मास रे कौन इंसान को जानियो। मुँह कहली आउ टे मानते मुझे चाहूली कि टे ୱିଣ୍ଟର ସିଜନ୍ ଟିକେ ମୋତେ ପସନ୍ଦ, ତ ୱିଣ୍ଟର ସିଜନ୍ରେ ଆମେ ମ୍ୟାରେଜ୍ କରିବା ତ ଭଲ ହେବ, ଆଉ ଟିକେ ଜଣା ବି ପଡ଼ିଯିବ, ଆଉ ମୁଁ ପ୍ରିପେୟାର ବି ବିଲକୁଲ ନଥିଲି, ତ ପ୍ରିପେୟାର ବି ହେଇଯାଇଥାନ୍ତି ଗୋଟେ ମ୍ୟାରେଜ୍ର ସବୁ କ'ଣ ସବୁ କେମିତି। ତ ଦେଖିଲା ବେଳକୁ ଏତେ ଜଲ୍ଦି ମୋ ଫ୍ୟାମିଲି ଏତେ ଇନଭଲ୍ଭ ହେଇକି କହୁଛନ୍ତି କି ବାଇଜା ବାଇଜା ବାଇଜା। ମୁଁ ଘର ଲୋକ ଲୋକେଶ ଭାଇଙ୍କ କଥା ଜାଣିଲେ ତାଙ୍କୁ ବହୁତ ପସନ୍ଦ କରୁ, ଆକ୍ଚୁଆଲି ତାଙ୍କୁ ଗୋଟେ କ'ଣ କହନ୍ତି ସୁନା ମୁଣ୍ଡା ମିଳିଗଲା ତାଙ୍କୁ, ଜୋଇ ନୁହେଁ ସୁନା ମୁଣ୍ଡା, ହଁ ସୁନା ମୁଣ୍ଡାଟେ ମିଳିଯାଇଛି। ଆଉ ମୋର ମୋ ପ୍ୟାରେଣ୍ଟସ୍ ଯେତିକି ଖୁସି, ମୋର ମଉସା ମାଉସୀ ମୋର ଯେତିକି ସମସ୍ତେ ତାଙ୍କ ଉପରେ ବହୁତ ହି ଇମ୍ପ୍ରେସ୍ ଅଛନ୍ତି, କହୁଛନ୍ତି ପିଲା ଗୋଟେ ମିଳିଛି ତ ଏବେ ଲେଟ୍ କରନା, ଆଗକୁ ବଢ଼ିଯାଅ। ମୁଁ କହିଲି କି ମୁଁ କ'ଣ ତମମାନଙ୍କ ବୋଝ, କହୁଛି ନାଇଁ ତୁ ବୋଝ ନାହିଁ, ତତେ ରାଇଟ୍ ଟାଇମ୍ରେ ରାଇଟ୍ ପିଲା ମିଳିଗଲା, ତେବେ ଯାଇପାରିବୁ ତୁ। ମ୍ୟାମ୍, ଯେତେବେଳେ ଶାଶୁ ଘରକୁ ଗଲେ କାନ୍ଦିକି ଗଲେ କି କାନ୍ଦି ନା? ନା, ଆକ୍ଚୁଆଲି ମୁଁ ବହୁତ କାନ୍ଦିଛି, ମୋର ମୋର ପୁରା ଏଣ୍ଟାୟାର ଫ୍ୟାମିଲି କାନ୍ଦିଛନ୍ତି, କାହିଁକିନା ଗୋଟେ ବୋଲି ଝିଅ, ଆଉ ଟିକେ ମୁଁ ଟିକେ ବେଶୀ ଇମୋସନାଲ ପର୍ସନ୍, ଟିକେ ବହୁତ ନିଜ ଲୋକଠୁ ଟିକେ ଦୂର ହେଲେ, ଆକ୍ଚୁଆଲି କିଏ କୁଆଡ଼େ ଦୂର ଯାଉନାହାନ୍ତି, ବଟ୍ ସେଇ ମୁମେଣ୍ଟଟା ପତା ନାହିଁ ବହୁତ ହି ଇମୋସନାଲ ହେଇଯାଏ, ଆଉ ମୁଁ ବେଶୀ ଟିକେ ଇମୋସନାଲ ହେଇଗଲି। ତ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଇନସେ ଜ୍ୟାଦା ମେ ରୋ ରହା ଥା, ମାନେ ମୁଁ ତ କାନ୍ଦିଲି କାନ୍ଦିଲି ମୋ ସାଙ୍ଗରେ କି इनके फैमिली जो इतना रो रहे हैं, सो मैं एक्चुअली थोड़ा इमोशनल पर्सन हूँ, सो मुझे राइट नो नो उनको एक्चुअली कंसोल कर रहा था, उनको पेरेंट्स के बोला, और मेरे पेरेंट्स भी बोल रहे थे अब जब चाहे घर आ सकते हैं इसको देखने के लिए, और वेन एवर यू वॉन्ट टू मीट वील सेंडर, आप इतना चिंता मत कीजिए, ऐसे मेरे पेरेंट्स बोल रहे थे। So very sweet, so very memorable wedding. ma'am, jetebele apan gole sasu ghar ku randhi thibe kon randhile odia khadya ku randhile? ha odia khadya to jodi mu favorite jinso tike randhi deichi o means nahi chena bude nahi paratha karithili aa chana tarkari।
आई थिंक नहीं चाय तो माय फेवरेट परटा संगे चा खाइबा मोर बहुत आगुरी आदत अच्छी सेटा से कहछन एक्चुअली बहुत पसंद करले तांको बहुत पसंद आसला और चना तरकारी आई थिंक तांको बहुत ही बेसी भल लागला सर जो मैरिज के बाद गिफ्ट देते हैं वाइफ को आपने मैडम को क्या गिफ्ट बहुत सारे गिफ्ट्स मिला है ऐसे सो मेरा स्पेशल एक है तो जैसे वो बता रहा था मैं उसको जैस्मिन बुलाता हूँ सो इसके थोड़ा सिमिलर एक जैस्मिन फ्लावर के टाइप एक डायमंड रिंग लिया था हमने इट्स लाइक ए फ्लावर वो जैस्मिन का रिजेम्बलेंस है सो ভাবিলে কি জাসমিন আপনার না জাসমিন আর জাসমিন ফ্লাওয়ার ভাল গোটে রিংটে সে আপনার ইয়েস মুখে এক্সপেক্ট করি নি জাসমিন মতো বহু পসন্দ বহুত বেশি পসন্দ বট মো না রহব জাসমিন আনে মতো জাসমিন ভাগ ট্রিট মিলব এইটা তো মু বিলকুল ভাবি নি একচুয়ালি বহুত স্পেশাল এইসব ছোট ছোট জিনিস হি মু বহুত হ্যাপি হয়ে গলি বহুত হ্যাপি হয়ে গলি কি সেটা ছুট কেবে এমতি सबले एमती भल रही था सर आपको जैसे कि पता है मैम इंडस्ट्री में रहते हैं वो सेलिब्रिटी हैं तो अब वो जब कैरियर के लिए सोचेंगे या उनको यहाँ आना पड़ेगा मुंबई जाना पड़ेगा तो आप उनको कैसे सपोर्ट करेंगे और लॉन्ग डिस्टेंस बहुत तकलीफ देगा क्या नहीं नहीं तकलीफ नहीं देगा शादी के पहले हम जैसे नॉर्मल बात कर रहे थे सो मैं ऐसे ही पूछ रहा था आपको लाइफ पार्टनर कैसे होना चाहिए सो शी हैड थ्री एक्सपेक्टेशंस बहुत लव करना चाहिए बहुत केयर होना चाहिए एंड देन मेरा करियर को लेके बहुत सपोर्ट करना चाहिए बिकॉज डांस हैज बिकम अवर लाइफ नाउ इट इज़ इन अवर ब्लड ठीक है और एक्चुअली दीज थ्री थिंग्स इज़ वेरी सिंपल थिंग्स आई थिंक कर सकते हैं यू नो लव एंड केयर एंड सपोर्ट आई थिंक बाई डिफॉल्ट कोई हस्बैंड है वाइफ के लिए करना चाहिए एंड नाउ जस्ट बिकॉज इट इज़ डांस देर शुड नॉट बी एनी डिफरेंस इनका प्रोफेशन है सो इज मोर देन प्रोफेशन इट इज़ बिकम आर लाइफ सो पर्सनली आई वॉज थिंकिंग हाँ हाँ इतना ही है बोला हाँ इतना ही है मेरा एक्सपेक्टेशन लव केयर और सपोर्ट चाहिए मेरे करियर के लिए जब मतलब एक लड़की शादी करती है तो वो अपने पति के नाम से जाना जाती है कि सब उनको यही से जानते हैं कि ये उनका वाइफ है पर आप जब ओडिशा आते हैं तो आपको राजस्मिता मैम के हस्बैंड है आपको प्राउड फील होता है या क्या फील डेफिनेटली प्राउड फील होता है और शी इज गेटिंग ए उत्कल रत्न अवार्ड ऑल्सो सो आई एम वेरी हैप्पी वेरी प्राउड Definitely, correct. और मिल गया लड़ने की? जाने दिले मैम, जाने दिले। But मैम ऐसे वो जिनसा पाई पारी सारे पौरे आउ कौन हुए शाचे? जो उटा की तंकसे तो अपन कंप्लीट करिये अपने चाऊ चंदी हनीमून को लड़ी। नहीं एप हनीमून ने बचाई नहीं बट वो चल रही थी वो। बड़े जी बेकी ची डेस्टिनेशन भाभी चंदी से सरप्राइज देवे बोली भाभी चंदी सरप्राइज पर ओके पर आपको कौन सी जगह पसंद होगी जो आप जाना चाहेंगे मोते जोटा पसंद सेटा होची बहुत दूर अछि बट एबे नो बट फ्यूचर रे तो सिटी जरूर जेबी जोठी हाँ ठीक अच्छे मुझे कह दी स्विट्जरलैंड मत बहुत पसंद थैंक्स फॉर आस्किंग दैट क्वेश्चन नहीं तो शी वुडंट हैव टोल्ड मी अगर ये सरप्राइज होगा तो सरप्राइज होगा अगर आप स्विट्जरलैंड जाएंगे तो मुझे फोटोज देख के पता चल जाएगा कि आपने वही थैंक यू तो आप दोनों कितने खुश हैं मतलब कौन ज्यादा लकी है आप मैम आप ज्यादा लकी है कि आप नहीं मैं बोलूंगी दोनों के लिए लकी है वो सेम मो पे लकी मो तांको पे लकी अच्छा सर आपने उनको इतना सरप्राइज दे दिया मैम ने आपको क्या सरप्राइज दिया है ओके बहुत सरप्राइजेस मे बी जैसे बता रहा था छोटे छोटे चीज़ों में बहुत सरप्राइज मिलता है मैं एक टाइम एक्चुअली एक ट्रेनिंग के लिए बाहर गए थे और एंड देन आई केम बैक सो एयरपोर्ट के बाहर आया और होते हैं शी वॉज देयर एट द एयरपोर्ट इतना खुश हो गया मेरे मैं एक सेकेंड ऐसे ही खड़े हो गया क्या सच में आप इधर है वो बोला हाँ सो शी गिव मी अ सरप्राइज लाइक दैट सो ऐसे बहुत सारे सरप्राइज मिला है सो आई यू नो इवन शी हैज गिवन मी लॉट ऑफ सरप्राइजेस लाइक दैट
बट फिर भी तांकोठु मु बहुत कम सरप्राइज देछि बट सी तो अपर लेवल रो सरप्राइज देछन बट मु बस प्यारे सरप्राइज देबी ओके ओके थैंक यू सो मच आ मु वेश करू छी आपन दि जण बहुत खुशी रे रहंतु आपन जण को फील देखिला बेलु को फील होउ छी कि सत्तरे हेवन रे ही मैरिजस बना जाए हो कि नै मैम ओके थैंक यू सो मच आ मु बस एति कि कहबी कि मैम को आपन नै चंते आउ बहुत भल से साहित्य के रखिबे काई में से अमर रत्न हो गेले डेफिनेटली डेफिनेटली आई एम द लकीस्ट गाय आई एम द कीपर ऑफ दिस रत्न सो आई विल टेक केयर ऑफ डेफिनेटली माय रिस्पांसिबिलिटी